जय हिंद भाइयों आपका अग्निवीर मेरे लिस्ट में नंबर आ गया है, तो उसके लिए ये वीडियो है। एक भाई की कमेंट आई थी कि भाई बोल रहा था कि भाई मैं फ़र्स्ट बार रनिंग कर रहा हूँ और मैंने एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया है, तो मुझ पर मेरी सांस फूलती है रनिंग करने में, तो भाई कुछ बता दो। तो भाई मैं बता रहा हूँ, आपको रात में 10 मुनक्के लेने हैं और वो थोड़ा पानी में भिगो देने 10 के 10। रनिंग करने के बाद आप घर जाने के बाद आपको पहले पानी पीना है खाली पेट। पानी पीने के बाद आपको 10 मुनक्के खाने हैं। 10 मुनक्के खाने के बाद आप देखना खाली ओनली 7 दिनों में रिजल्ट नहीं आए तो मेरे यूट्यूब चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।